अनबॉक्सिंग टाइम। तो आज हमें रिसीव हुआ हमारा पार्सल और जैसे ही हमने हमारे पार्सल को देखा तो पता चला ये तो वही गिफ्ट है जो हमने हमारी दीदी के लिए ऑर्डर किया था। तो मेरा पहले प्लान था कि मैं अपनी बहन से ही ओपन करवाऊंगी ये, बट मुझसे बिल्कुल वेट नहीं हुआ तो मैंने सोचा चलो मैं ही अनबॉक्सिंग वीडियो बना देती हूँ। तो इसका टेप इतना परेशान करता, हर जगह इसमें टेप लगा था तो बड़ी मुश्किल से ओपन हुआ ये। उसके बाद फर्स्टली हमने देखा हमारा एंड लुक एट दिस, कितने अच्छे से उन्होंने पैक करके भेजा था। एक्चुअली ब्रांड से कोई भी चीज़ परचेस करो तो वो हमेशा इसी तरीके की पैकेजिंग में आती है और ये बहुत ही सेफ रहता है। नाउ लुक एट दिस, वाओ लिटरली। सो ये माई ग्लैम पोपैक्सो मिनी नेल पॉलिश का सेट था ऑफ 5 पीसेस। तो मेरा बिल्कुल मन नहीं कर रहा था दीदी को देने का क्योंकि इतने प्यारे प्यारे शेड्स से, सो नाइस।